अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उमर आपके सामने एक नया अनबॉक्सिंग लेके आया हूँ Realme 3 Pro का। आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। इसे खोलने के बाद हमें दिखता है मोबाइल का जो ये है, तो इस रैपर को हटाते हैं। ऊपर लिखा हुआ है Realme 3 Pro और साइड में लिखा हुआ है Realme 3 Pro और यहाँ पे कुछ मेंशन किया है 4GB रैम 64GB वेरिएंट के साथ, मेड इन इंडिया। तो इस रैपर को हटाते हैं। बॉक्स खोलने के बाद हमें दिखता है बेसिक सा पैकेजिंग। तो इसमें दिखता है एक सिम इजेक्टर टूल और CPU केस, सॉफ्ट केस है और कुछ बुकलेट। इसको साइड में रखते हैं। हमें दिखता है मोबाइल जो कि है ब्लू कलर में। स्टेपर को हटाते हैं। तो ब्लू कलर डिज़ाइन बहुत ही अच्छा है। इसको ऑन करते हैं। तो ये रहा वोक चार्जर 3.0 टेक्नोलॉजी के साथ और ये है 5 वोल्ट 4 एम्पियर यानी कि 20 वाट का चार्जर है। ये बहुत ही अच्छा है। और हमें मिलता है USB केबल। सी होता तो अच्छा होता। सिम ट्रे चेक कर लेते हैं, जो कि लगता है हाइब्रिड होगा, डेडिकेटेड है। ये कलर 6 पे रन करता है, जो कि 5.2 से बेटर है। और ये जो Realme का ये 9 पाई पे काम करता है और कलर 6 स्नैपड्रैगन 710 पे 4GB का वेरिएंट है। और ऐप ड्रायर भी दिया हुआ है इस कलर 6 पे, ये बहुत ही अच्छा होता है। फिजिकल ओवरव्यू देख लेते हैं। ये रहा पावर अनलॉक बटन, नॉइस कैंसिलेशन, 3.5 mm हेडफोन जैक, USB केबल, स्पीकर, 16+5 मेगापिक्सल कैमरा, फिंगरप्रिंट स्कैनर, ये ग्लास नहीं है। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।